मथुरा में गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य में गणतंत्र दिवस की तैयारी जोरों शोरों से की जा रही है। जहां मथुरा गणतंत्र दिवस के पर्व को भव्य उत्सव बनाने के लिए पुलिस के परेड ग्राउंड में तैयारियां शुरू कर दी है। भारत की आज़ादी के बाद पहली बार भारत में संविधान की नींव रखने के बाद लागू किया गया, जहाँ देश भर में इसका पर्व बड़ी ही धूमधाम से मनाया जाता है। गणतंत्र दिवस के पर्व को देश भर में राष्ट्रीय पर्व के नाम से भी मनाया जाता है। वहीं गणतंत्र दिवस पर्व को खास, अनोखा और भव्य उत्सव मनाने के लिए मथुरा के कलेक्ट्रेट स्थित पुलिस के परेड ग्राउंड में तैयारी की जा रही है। वहीं इस ग्राउंड में इस पर्व को खास बनाने के लिए विशेष तैयारियां की जा रही है, जहां तिरंगा को लहराने के बाद सांस्कृतिक व विशेष तिरंगा झलकियां पर प्रस्तुति देने के लिए विशेष तैयारियां की जा रही है। मथुरा से सैयद जाहिद की रिपोर्ट।